وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى صدق الله العظيم. حضرت امام صاحب دامت برکاتہ اور میرے نوجوان ساتھیوں بھائیوں بزرگوں اور دوستوں, سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ اپنا قیمتی ٹائم نکال کر اور دین کی نسبت پر یہاں جمع ہوئے ہیں. صحیح بات یہ ہے کہ کتابوں میں, دین کی کتابوں میں انسان کی لائف کو, انسان کی زندگی کو چار حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ایک حصہ ہے بچپن کا, یعنی پیدائش سے لے کر جوان ہونے تک, بالغ ہونے تک تقریباً 15 سال. اور دوسرا حصہ ہے جو سب سے زیادہ قیمتی اور سب سے زیادہ اس حصے میں انسان کے سدھرنے اور بگڑنے کا چانس اور موقع ہوتا ہے, وہ ہے جوانی کا حصہ, یعنی 15 سال سے لے کر 40 سال تک. اور پھر اس کے بعد 40 سال سے لے کر 50 سال تک, اس کو ادھیڑ عمر اور سن کہولت, عربی میں کہلن کا لفظ آتا ہے, تو ادھیڑ عمر یہ 40 سے 50 سال کا ہے. اور 50 کے بعد سے لے کر موت تک یہ چوتھا اسٹیپ اور مرحلہ ہے, اس کو شیخوخت, بڑھاپا سے تعبیر کیا جاتا ہے, بولا جاتا ہے. اگر ہم اور آپ حدیث کی کتابوں کو یا خود قرآن کو اٹھا کر دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر نوجوانوں کی بڑی تعریف کی ہے, بڑی فضیلت بیان کی ہے. قرآن کریم میں جمعے کو عام طور پر جو سورت آپ حضرات تلاوت کرتے ہیں, سورہ کہف, جس کی بڑی فضیلت ہے, وہ کہف کا جو واقعہ ہے, اس واقعے کا مین جو بنیاد ہے وہ چند نوجوان تھے, 5, 6, 7, اس سے زیادہ نہیں. اور ان نوجوانوں نے یہ دیکھا کہ ان کے سماج میں, ان کے معاشرے میں, سوسائٹی میں گناہ کا کام بہت ہو رہا ہے, شرک کا کام ہو رہا ہے, تو سب لوگ اپنا پوجا پاٹ کرنے کے لیے میلے میں گئے ہوئے تھے, شرکیہ کام ہو رہا تھا, تو ان میں سے سب سے پہلے ایک نوجوان کو اللہ نے توفیق دی, وہ اس مجلس سے اور شرکیہ کام سے الگ ہو کر ایک جگہ جا کر بیٹھ گئے. تفصیل کا موقع نہیں, مختصر کر رہا ہوں. اسی طرح سے چند نوجوان الگ جا کر بیٹھ گئے اور انہوں نے اپنی قوم کو صحیح راستے پر لانے کی کوشش کی, لیکن اس زمانے کا جو بادشاہ تھا, جو سردار تھا, لیڈر تھا, وہ بڑا غلط قسم کا تھا. ان لوگوں کو دھمکی دیا, یہاں تک کہ یہ لوگ اپنے وطن کو, گھر بار کو چھوڑ کر اور چلے گئے اور جا کر ایک پہاڑ کے اندر ایک غار تھا,
जैसे कि आप लोग बगदा बोलते हैं उसी तरह से हैं, गुफा, गुफा, हाँ सही कहा, गुफा बोल। तो गार था और उसमें जाकर वो लोग सो गए और बहुत दिनों तक सोए रहे, वहाँ जाना नहीं है। बहरहाल उन नौजवानों ने अपने समाज और अपने मुआशरे को सुधारने की फिक्र की, अल्लाह ताला ने उनका ज़िक्र कुरान में किया, और कुरान में किसी का ज़िक्र आ जाना यही सबसे बड़ी बात है, क्योंकि कुरान तो क़यामत तक रहेगी, कुरान क़यामत तक लोग पढ़ेंगे, उन नौजवानों का वाकया भी पढ़ेंगे और उन नौजवानों के लिए ऑटोमेटिक ज़बान से दुआएं भी निकलेगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबूवत का ऐलान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले शुरू शुरू में जितने लोग थे तकरीबन सारे के सारे, इक्का दुक्का को छोड़कर सारे के सारे नौजवान लोग थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ईमान लाया, उनकी उम्र 38 साल थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ईमान लाया तो उनकी उम्र अभी 30 साल भी पूरी नहीं हुई थी। इस तरह से सैकड़ों सहाबे किराम ऐसे नाम गिनाए जा सकते हैं जिन्होंने जवानी की उम्र में इस दीन को कबूल किया और फिर पूरी दुनिया में इस दीन का प्रचार और एडवर्टाइज किया, डंका बजाया। यही वजह है कि अहादीस के अंदर भी अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों की बड़ी तारीफ की है। एक मशहूर हदीस आप लोग सुने होंगे कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब क़यामत को कायम करेगा, हदीस में आता है कि सूरज अभी करोड़ों किलोमीटर दूर है लेकिन मई और जून में इतनी गर्मी पड़ती है कि हम और आप घर के बाहर सूरज के नीचे 5 मिनट नहीं रह सकते, बर्दाश्त नहीं कर सकते। और क़यामत का दिन जब आएगा एक डेढ़ हाथ के ऊंचाई पर सूरज आ जाएगा। ये समझ लीजिए कि यहाँ है, ये छत पर सूरज है, इतना भी ऊंचा नहीं होगा। कितनी गर्मी होगी, कितना लोग परेशान होंगे। उस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना फ़ज़ल का मामला फरमाएगा और 7 किस्म के लोगों को अल्लाह अपना अर्श का साया नसीब करेगा। किसी दरख्त का साया नहीं, किसी कपड़े का साया नहीं, किसी बिल्डिंग का नहीं, बल्कि अर्श का साया, जहां अल्लाह ताला की कुर्सी है। तो वो जो 7 किस्म के लोग होंगे उनमें से एक वशाबुन नशा अफी ताअतिल्लाही ताला, वो नौजवान, उस नौजवान को अर्श का साया नसीब होगा जिसने अपनी ज़िंदगी अल्लाह की ताअत और बंदगी में यानी नेकी के काम में गुजारा होगा, जिसने अल्लाह की इबादत में अपना वक्त और टाइम और लाइफ को गुजारा होगा, अल्लाह अपना फ़ज़ल फरमाएगा और उस नौजवान को भी क़यामत के दिन अर्श का साया अता फरमाएगा। अब इतनी बड़ी फजीलत है, इतना अल्लाह की तरफ से एजाज और इकराम है, इसलिए दूसरी रिवायतों में आता है कि जब जवानी इतनी कीमती है और ये उम्र इतना ज़्यादा दामी है तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला जिन चीज़ों के बारे में सवाल फरमाएगा, एक हदीस में आया ला तजूल कदमा इब्न आदम या कदमा अबदिन, यानी किसी इंसान का पैर क़यामत के दिन आगे नहीं बढ़ पाएगा जब तक कि वो 4 सवाल का जवाब ना दे दे। 4 सवाल में से एक सवाल होगा अन शबाबी ही फी मा अपना हो या अबला हो, जवानी के बारे में पूछा जाएगा कि ऐ मेरे बंदे, मैंने तुमको इतना कीमती मौका दिया था, जवानी दी थी और हर काम तुम अच्छा से कर सकते थे, आसानी से तुम मेरी इबादत कर सकते थे, मुआशरे को, सोसाइटी को सुधारने का काम कर सकते थे, गलत काम करने वालों को प्यार मोहब्बत से रोककर सही काम की तरफ ला सकते थे,
तो तुमने अपनी जवानी को किस चीज़ में गुजारा, किस काम में तुमने गुजारा। क़यामत के दिन इसका जब तक हम और आप जवाब नहीं देंगे, हम और आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे, यानी जन्नत में जाना बिल्कुल मुश्किल और दुश्वार होगा। इसीलिए अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी रिवायत में फरमाया कि पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो, इग्तनिम खमसन कबल खमसिन, पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो, उनमें से एक है शबाब का कबल हरमिक। ऐ मुसलमानों, बुढ़ापा आने से पहले तुम अपनी जवानी को गनीमत समझो, बुढ़ापा आने से पहले तुम अपनी जवानी की कदर कर लो। अभी जवानी का उम्र है, जवानी का ज़माना है, अल्हम्दुलिल्लाह हर काम खुद से कर लेते हैं, कर सकते हैं। फजर में घर से मस्जिद आना कोई मुश्किल नहीं, लेकिन जो बेचारे इस उम्र को पार करके बुढ़ापे में पहुंच गए हैं, उनको पूछिए, कभी कमर में दर्द होता है, ठंडी लगती है, तो कभी आँटों में, घुटना में दर्द होता है, चलना मुश्किल हो जाता है, इस्तिंजे वगैरह भी खुद से नहीं कर पाते। अब वो चाहता है कि मैं पाक साफ होकर फजर की नमाज में मस्जिद में जाकर जमात से नमाज पढ़ूं, लेकिन वो चाहते हुए भी कर नहीं पाता है। क्यों? इसलिए कि उनकी उम्र बुढ़ापे को पहुंच गई, वो माजूर हो गए। तो मेरे नौजवान साथियों, इस तरह से बहुत सारी रिवायतें जवानों की फजीलत और इस उम्र की फजीलत के बारे में हदीस के अंदर आई है। मैं नहीं चाहता कि सिर्फ फजीलत को बयान करके और वक्त को ख़त्म कर दिया जाए। खुलासा ये कि अल्हम्दुलिल्लाह आप हजरात, अल्लाह ने आपको जिस उम्र में पहुंचाया है और रखा है, ये आपकी ज़िंदगी का सबसे कीमती और सबसे दामी लम्हा और उम्र है, ये हिस्सा है। अब ये आपके हाथ में है। वहदैनाहुन नजदैन, अल्लाह ने दोनों रास्ते हमारे सामने खोल दिए हैं। आप अगर चाहें तो अपनी जवानी को गलत काम में इस्तेमाल करके और पूरी ज़िंदगी आप गलत रास्ते पर चलते रहें, और मरने के बाद भी अल्लाह न करे आपका हमारा ठिकाना गलत जगह हो जाए। और अगर आप चाहें तो आपके पास ये भी इख्तियार है कि अल्लाह ने आपके सामने अच्छाई का रास्ता भी खोल दिया है, बयान कर दिया है, उस अच्छाई के रास्ते पर चलकर और अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाइए। दुनिया में भी लोग आपकी तारीफ़ करेंगे, इज्जत और सम्मान देंगे, और मरने के बाद तो अल्लाह के यहाँ फिर ऐसी जन्नत मिलेगी माला ऐनुन रात, कि आज तक हमारी आँख ने वैसी जन्नत नहीं देखी, कान ने ऐसी जन्नत के बारे में डिटेल से नहीं सुना, यहाँ तक कि हमारे और आपके दिल में भी जन्नत में जो कुछ मिलने वाला है उतना हमने और आपने सोचा भी नहीं। ये अब हमारे और आपके हाथ में है। खुशी हुई हमारे अजीज़ तालिब इल्म अबू सुफियान ने जब बतलाया कि अल्हम्दुलिल्लाह नौजवानों की एक टीम आपकी दुआ अल्लाह के फजल व करम से कुछ समाज संस्कार और कुछ अपने आप को भी सुधारना है, समाज को, गांव को भी सुधारना है, और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आहिस्ते आहिस्ते पूरी दुनिया में हम लोग इस्लाह का काम करेंगे। उम्मीद तो और आशा तो यही रखना चाहिए, काम को जब भी किया जाए बड़ा सोच कर किया जाए, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह मंजिल तक पहुँचाएगा। अब यहाँ काम करने के लिए दो तीन बातें मैं आप हजरात को बता दूँ, उसूल की बात। पहली बात तो यह है, एक हदीस में आया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुमिन अल्लज़ी युखालितुन नास व यस्बिरु अला अदाहुम खैरुम मिनल मुमिन अल्लज़ी ला युखालितुन नास व ला यस्बिरु अला अदाहुम। इसका मतलब यह है कि जब आप हजरात मैदान में आए, फील्ड में आए, और कुछ काम के लिए निकलेंगे, कुछ काम करने का आप प्लान बनाएंगे, मंसूबा बनाएंगे, चाहे आप अपने घर से ही उस काम को करें, अपने फैमिली मेंबर से ही आप इस्लाह का काम करें,
लेकिन आपको मुश्किलात का, तकलीफों का सामना करना पड़ेगा। बिल्कुल ये बात तो पक्की है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए अच्छा रास्ता दिखाने के लिए, आपको कितनी तकलीफ पहुंचाई गई। जब आप इस काम को लेकर उठे हैं तो यकीन जानिए कि आप पर परेशानी आएगी। कुछ परेशानी तो ऐसी है कि जिससे हम और आप बच सकते हैं, और कुछ परेशानी ऐसी है कि जिससे बच नहीं सकते। जिन परेशानियों से हम और आप बच सकते हैं वो ये है कि अपने काम को बिल्कुल हाईलाइट मत कीजिए। अल्लाह के वास्ते अल्लाह के घर में बैठकर अद्दीन व अन्नसीहा, दीन खैरखाही का नाम है, उस हिसाब से मैं कह रहा हूँ। हालात हमारे मुल्क के अच्छे नहीं हैं, हमारा और आपका खून गर्म है, कोई भी काम ऐं होना चाहिए, होना पड़ेगा, क्यों नहीं होगा। रोड पे धरना दे दिया, इधर उधर कर दिया, हो सकता है कि जिस काम को लेकर आप रोड पर जाएंगे हो सकता है कि वो काम आपका सक्सेस हो जाए, लेकिन उसके बाद का काम कुछ नहीं होगा। जब आप हुकूमत की नज़र में आ जाएंगे, आप लोगों की नज़र में आ जाएंगे, तो आप पर ऐसी ऐसी परेशानी आएगी। हर इंसान को अपना कारोबार प्यारा है, हर इंसान को अपनी इज्जत और अपनी जान प्यारी है। लिहाजा एक काम बिल्कुल अपना इस्लाह की नीयत से, अल्लाह के यहाँ नेकी पाने की नीयत से आप हजरात ने कदम को आगे बढ़ाया है, पेपर में आने के लिए, मीडिया में आने के लिए, हाईलाइट होने के लिए अगर आप लोगों ने कदम बढ़ाया है, तब तो भाई कम से कम मैं आपका साथ नहीं दे सकता। आप बुरा मत मानिएगा, मैं साथ नहीं दे सकता। हम लोग किस तरह इस तरह के कैसे हालात से गुजरते हैं। अब तो वाज और बयान में जाने के बाद भी इतना संभल कर बोलना पड़ता है, इतना संभल कर बोलना पड़ता है, किस बात पर क्या हो जाए, कहाँ से कहाँ मसला पहुँच जाए। हालात आप हजरात के सामने, कितने उलमा को क्या क्या कहाँ कहाँ पहुँचा दिया, इशारा काफ़ी है। तो हाईलाइट मत होजिए। एक बात, ये परेशानी ऐसी है जिससे अगर हम और आप चाहें एहतियात करें तो बच सकते हैं। कुछ परेशानी ऐसी है जिससे आप बच नहीं सकेंगे, और वो क्या है, दीन का काम जो भी लेकर आगे बढ़ेगा, कभी वो बुरा कहेगा, कभी अरे खुद तो नमाज पढ़ता नहीं और आया है नमाज की दावत देने के लिए, बड़ा नेक बना है, इसके घर का देखो क्या ठिकाना है, इसका बाप क्या करता है, माँ क्या करती है, बहन क्या करता है। मेरे नौजवान साथियों, ये बातें ऐसी है कि ये हम पर और आप पर आएगी, यकीनन आएगी। और ऐसे ही मौके पर ये हदीस आप लोगों को याद रखना है, अल्लाह के प्यार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मोमिन अल्लज़ी युखालितुन नास। दो तरह के मुसलमान हैं, एक मुसलमान वो है जो लोगों के साथ, समाज के साथ मिलजुल के रहता है, किसी के गम में, किसी के खुशी में जाके शरीक होता है, बीमार पड़ गया उसका हेल्प करता है, शादी है उसमें जाकर काम करना पड़ता है तो वो काम करके देता है। वयस्बिरु अला अदाहुम, जब आप किसी का हेल्प करेंगे तो ये मत समझिए कि आपने उसकी मदद की तो बाद में वो आपको माला पहनाएगा, वक्त आएगा तो वह आपको गाली भी देगा, वक्त आएगा तो वह आपको तकलीफ भी पहुँचाएगा। ऐसे मौके पर ये नहीं कहना है, अरे तुम तो वो हो, तुम्हारी बेटी की शादी थी, मैंने तुम्हारे घर में जाकर इतना काम किया, तुम्हारा इतना हेल्प किया और आज तुम मुझको गाली दे रहे हो। नहीं, ये एहसान जताकर आप अपनी नेकी को बर्बाद मत कीजिए, बल्कि अगर वो कुछ कहता है तो आप उस पर सब्र कीजिए। कुछ मुसलमान ऐसे हैं जो समाज का काम करते हैं और समाज से मिलने वाली परेशानी को वो बर्दाश्त करते हैं, तकलीफ पहुँचने जो तकलीफ पहुँचती है उस पर सब्र करते हैं, एक मुसलमान वो है। दूसरा मुसलमान वो है जो ये कहता है, ना मैं समाज उमाज का कोई काम नहीं करूंगा, किसकी शादी, किसका बिया, किसका विचार, अमी विचारो जैतमना, बिल्कुल हम अलग थलग अपने घर में, भाई वहां जाओगे गाली सुनना पड़ेगा, अपना दरवाजा बंद किया, अपना बिजनेस, अपना कारोबार, अपना बीवी बाल बच्चा, दूसरे से कोई मतलब नहीं। वल्लदी ला युखालितुन नास वला यस्बिरु अला अदाहुम, वो अपना से मतलब रखता है, किसी के यहाँ नहीं जाता है, किसी के काम में शरीक नहीं होता है, कोई तकलीफ भी नहीं पहुँचती है और सब्र करने का मौका भी नहीं आता है।
अल्लाह के प्यार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मुसलमान समाज के साथ मिलजुल कर रहेगा, एक दूसरों का हेल्प करेगा और पहुंचने वाली तकलीफ पर वो सब्र करेगा, वो मुसलमान हजार गुना बेहतर है उस मुसलमान से जिसको सिर्फ अपनी फिक्र है, समाज की कोई फिक्र नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह आप अच्छा बनने जा रहे हैं, आप अच्छा बन चुके हैं, बन रहे हैं, बनने का आपने प्लान बनाया है। जब अच्छा बनने का प्लान बनाया तो मैं एक उदाहरण देकर आपकी बात को थोड़ा और आगे बढ़ाऊं। हमने और आपने ये देखा है कि ये जो ब्रह्मपुत्र नदी है या कपिली नदी जिसको आप लोग जानते हैं बढ़िया से, नदी में आम तौर पे पूरे टाउन का जो गंदा वस्तु होता है, बिल्कुल गंदा पानी, गंदी चीज़, बिल आखिर वो ड्रेन से कहाँ पहुँचता है, नदी में पहुँचता है। तो नदी में जाकर कोई अच्छा कपड़ा नहीं डालता है, बेकार पालतू जो हो गया, गंदा है, रक्त तो है, ये है वो है, गंदी चीज़ वो नदी में डालता है, समंदर में डालता है। लेकिन समंदर और नदी अपने अंदर से हमको और आपको गंदी चीज़ नहीं देता है, बल्कि या तो दामी दामी मछली देता है, और अगर सी यानी समंदर की बात देखो तो समंदर के जितना नीचे जाओगे, जितना नीचे जाओगे उतना दामी दामी तुमको खजाना मिलेगा, कीमती कीमती मोती मिलेगा, कीमती पत्थर मिलेगा। हम और आप अपने आप को समंदर बना लें, हाँ, जब हम और आप कोई नेकी का काम करेंगे तो इधर से भी गाली आएगी, उधर से भी गाली आएगी, उधर से भी लोग बुरा भला कहेंगे। अब उसका बदला गाली से हमको नहीं देना है, बल्कि उसका बदला हमको दुआ से देना है। दुआ से, भाई मुझसे गलती हो गई, माफ़ कर देना, इंशाल्लाह आइंदा मैं एहतियात करूँगा। गलती मान लिया, क्या हो गया, अल्लाह के यहाँ आपका मकाम ऊँचा हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तो तरीका, पूरी सीरत आपकी, पूरी ज़िंदगी आपके इससे भरी हुई है। तो नंबर एक, तकलीफ पहुँचेगी, उस पर क्या करना है, बर्दाश्त करना है। बर्दाश्त करके अगर आप काम करते रहेंगे इंशाल्लाह आगे बढ़ते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। दूसरी बात आम तौर पे जो होती है वो ये कि एक साथ जब चंद नौजवान नेकी के काम पर आ जाते हैं तो फिर वहाँ शैतान आहिस्ते आहिस्ते अपना रास्ता तलाश करता है। अब वो आपके आपस में इख्तिलाफ डालेगा, एक को दूसरे से बदगुमान करेगा, हाँ, काम तुमने किया, नाम उसका हो गया, अरे ये सारा काम तो मैंने किया, लेकिन भाषण में इसने अपनी तरफ निस्बत कर दिया कि ये काम किया मैंने, दुआ करना और कराया अल्लाह ताला। मेरे नौजवान साथियों, ये शैतान का धोखा होगा, आप आपस में शैतान को घुसने मत दीजिए। और याद रखिए, हज़रत इमाम साहब नाज़रकात, उन्होंने मुहद्दिस साहब का नाम लिया, मुहद्दिस साहब बहुत मरतबा एक वाक़या सुनाते हैं कि यहाँ जब हुजाई में बड़ा इज्तिमा हुआ था, मैं तो यहाँ नहीं था, शायद 94 में हुआ था, है ना, किसी को याद होगा, बड़ा जब इज्तिमा हुआ था तो उस मौके पर निज़ामुद्दीन से, मरकज़ निज़ामुद्दीन से बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े ज़िम्मेदारान, अकाबरीन तशरीफ़ लाए थे। तो इज्तिमा ख़त्म हो जाने के बाद एक बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए और उन्होंने आकर हज़रत मुहद्दिस साहब से पूछा कि मौलाना, इज्तिमा से कुछ फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ? तो हज़रत ने कहा, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़ायदा हुआ, पहले एक सब भी नमाजी नहीं होते थे, अभी तो माशाल्लाह मस्जिद भर रही है, अल्लाह का करम है या आप सबकी मेहनत है। तो निज़ामुद्दीन मरकज़ के उस बुज़ुर्ग ने जो कहा, ये असल में आप लोगों को सुनाना है और याद रखना है। हज़रत ने फरमाया कि मुहद्दिस साहब, असल खिदमत और मेहनत का वक्त तो अब आया, असल खिदमत और मेहनत का वक्त तो अब आया। अब तक गाड़ी लाइन पर नहीं थी, गाड़ी पटरी पर नहीं थी, तो लोग उसको इधर उधर ड्राइविंग करने वाले भी नहीं थे। अब गाड़ी रोड पर आ गई, ट्रेन पटरी पर आ गई, तो अब उसके फिसलने का और मिस्टेक करने का इम्कान और इसके अंदर मतलब ज़्यादा ख़तरा पैदा हो गया। शैतान पहले सोया हुआ था, क्यों? इसलिए कि मस्जिदें वीरान थी, नमाज़ी नहीं है, एक दो है, चलो एक दो आने दो, शैतान को उतनी मेहनत की, काम की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन अब जब मस्जिद नमाजियों से भर गई तो अब शैतान भी उजाग हो गया और शैतान अब
नमाजियों के दिल में वसवसा डालेगा और उसको नमाज से दीन के काम से दूर करने की कोशिश करेगा। अब तक आप हजरात ने अगर समाज संस्कार का काम नहीं किया था तो शैतान को आप लोगों से कोई ये नहीं था, नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है, थोड़ी बहुत तिलावत कर लेता है, करने दो भाई, उतना बड़ा बुजुर्ग तो नहीं हुआ। लेकिन अब जब आप बहुत अच्छा काम करने के लिए आगे आए हैं तो अब शैतान वसवसा डालेगा और किसी न किसी तरह से आपको इन सब कामों से क्या करना चाहेगा, दूर करना चाहेगा। मेरे नौजवान साथियों, अल्लाह के वास्ते इस चीज़ से भी अपने आप को होशियार करके रखना है। दो बात, तीसरी बात, बात लंबी हो रही, शायद 25 मिनट मैंने कहा था, आधा घंटा बोल देना काफ़ी है। तीसरी बात यह है कि इस्लाह करना। दावत और तबलीग के बहुत सारे साथी हैं, आम तौर पे तबलीग में ये बात बार बार बयान की जाती है कि अल्लाह के रास्ते में निकलने का हमारा मकसद, पहला फर्स्ट जो मकसद होता है वो अपनी इस्लाह, हम खुद सही हो जाएं, बाद में दूसरे के इस्लाह की फिक्र करेंगे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अगर नौज़ बिल्लाह हमारी अब तक इस्लाह नहीं हुई है तो हम दूसरे के पास नहीं जाएंगे। अगर हम दूसरे के पास जा भी रहे हैं तो सिर्फ इसलिए जा रहे हैं, अल्लाह अगर तौफीक दे दे वो भी सही रास्ते पर आ जाए, और वो खुदा ना खास्ता अगर ना भी आए तो कम से कम मैं तो सही रास्ते पे चलने वाला बन जाऊं। तबलीग का पहला और सबसे बड़ा मकसद यही होता है। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मैं जो कहना चाह रहा हूं, पहले एक छोटा सा वाकया सुनाऊं। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, सबके घर में बेहश्ती ज़बर बंगला, आसामी, इंग्लिश, उर्दू किसी न किसी ज़बान में है, हमारी माँ बहन पढ़ती है उसको, बच्चियाँ पढ़ती है, बेहश्ती ज़बर के ये मुसन्निफ़ है, राइटर मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक मुरीद था और वो बीड़ी पीता था, इतने बड़े बुजुर्ग का मुरीद है, बीड़ी पीता था। तो हजरत उनसे कहते थे, बेटा बीड़ी मत पियो। कई मरतबा समझाया मगर आदत लग गई थी, छोड़ नहीं पा रहा था वो। तो किसी तीसरे ने आकर कहा कि हजरत आपने इनको जितनी मरतबा नसीहत की बीड़ी न पीने की, जितनी मरतबा नसीहत की, अगर इतनी मरतबा आप एक पत्थर को समझाते तो पत्थर भी समझ लेता। ये कितना सख्त दिल इंसान है, इसका दिल कितना सख्त है कि आपकी बात को ये नहीं समझ रहा है और बीड़ी पीना नहीं छोड़ रहा है। तो हजरत मौलाना शफरी थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया कि बेटा देखो, मैं जब किसी को नसीहत करता हूँ तो दो नीयत से नसीहत करता हूँ, जब मैं कोई काम करता हूँ अच्छा काम तो दो नीयत से करता हूँ। एक नीयत तो ये होती है कि अल्लाह ताला अगर मेरे ज़रिया कोई नेकी का काम करा दे और उसका भला हो जाए तो उसकी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी। और दूसरी नीयत यह होती है कि मैं अगर नेकी का काम करता रहूँगा तो कम से कम नेकी के काम में मैं मशगूल रहूँगा, मैं उसमें बिजी रहूँगा, तो गुनाह और पाप के काम से तो मेरी ज़िंदगी बची हुई रहेगी ना। हजरत ने उसको जवाब दिया कि देखो, मैं उसको समझा रहा हूँ, वो नहीं मान रहा है, फिर भी मुझको इसका फ़ायदा है। और फ़ायदा क्या है कि कम से कम मैं अगर उसको कह रहा हूँ कि बेटा बीड़ी मत पियो, बेटा बीड़ी पीना छोड़ दो, तो कम से कम इस नसीहत करने की वजह से मैं अपने आप को तो बीड़ी से बचा रहा हूँ ना। अगर मैं नसीहत करना छोड़ दूँ, हो सकता है कि उसको देखते देखते कभी दिल में ख्याल आए कि अच्छा एक मरतबा मैं भी पी कर देख लूँ कैसा लगता है। तो नसीहत करने के कारण से कम मैं तो इस काम से बचा हुआ हूँ। मेरे नौजवान साथियों, मेरी इस बात का मतलब और ख़ुलासा सिर्फ इतना है कि आम तौर पर नसीहत वही फ़ायदा पहुंचाती है, कि जिस पर खुद नसीहत करने वाला अमल करता हो, खुद अमल करके फिर दूसरों को वो बात कहोगे तो उसका फ़ायदा होगा, और खुद अमल ना करे और दूसरों की फिक्र में लगा रहे तो याद रखिए हो सकता है फ़ायदा हो जाए। लेकिन इसके लिए हदीस में, अभी मैंने कई रोज़ पहले हदीस पढ़ाया यहाँ जलालिया में, किताब की मुस्लिम शरीफ की रिवायत मैंने पढ़ाई कि क़यामत के दिन लोग देखेंगे कि एक आलिम, एक मौलाना साहब, वो जहन्नम में जल रहा है, और
फिर आगुन से उसको बाहर निकाला गया। बाहर जब निकाला गया तो उसका जो आंत है, पेट अंदर वाला हिस्सा जिसको बौर कहते हैं आप लोग, हाँ, ये आंत बाहर निकल जाएगा। और जैसे ये लश्कर पथार वगैरह में जहाँ खुय्यर गन्ना का रस निकाला जाता है, अब तो मशीन हो गया, पहले ज़माने में गोरू को बांध देता था, वो चक्कर लगाते रहता था, चक्कर लगाते रहता था और उससे रस निकलता था। मशीन वो उस तरह अलग टाइप की मशीन होती थी। कोलू तेल भी इसी तरह से निकालते थे। तो वो आलिम उसका पेट और बौर निकला हुआ होगा और वो चारों तरफ चक्कर लगा रहा होगा, गधे की तरह, गधा का लफ्ज है, गधे की तरह चक्कर लगा रहा होगा। लोग देखेंगे, भीड़ कर देंगे, अरे तुम तो वही मौलाना साहब हो जो बयान करते थे, जो लोगों को समझाते थे, जो लोगों को नेकी की दावत देते थे, आज तुम्हारा ये हाल कैसे हो गया? तो वो कहेगा कि मैं लोगों को समझाता ज़रूर था, मैं लोगों को नसीहत ज़रूर करता था, लेकिन मैं खुद अपनी नसीहत पर अमल नहीं करता था, इसलिए मुझको ये सज़ा दी गई। मेरे नौजवान साथियों, अल्हम्दुलिल्लाह आप हजरात का इरादा बड़ा नेक और मुबारक इरादा है, और मैं ये कह सकता हूँ कि दुनिया में अच्छे अच्छे कामों की अगर लिस्ट बनाई जाए तो उनमें 2, 4, 5 नंबर पे ये काम ज़रूर आ जाएगा जो काम लेकर आप लोग उठे हैं। लेकिन इस बात को जहन में रखिएगा कि हम किसी की इस्लाह करने के लिए, किसी को सही पथ और सही रास्ता दिखाने के लिए जा रहे हैं तो थोड़ा पहले अपने आप को भी सही कर लें, सही कर लें, फिर उसका फ़ायदा इतना ज़्यादा होगा, इतना ज़्यादा होगा कि जो वहमो गुमान से जितना आप सोचते हैं उससे भी ज़्यादा फ़ायदा होगा, और इंशाल्लाह आगे बढ़ते रहेंगे, अल्लाह आपको तरक्की देता रहेगा। कोई अगर आपकी मुखालफत करता है तो उसको प्यार मोहब्बत से समझा दीजिए, और लड़ाई झगड़े में उसके साथ बहुत ज़्यादा डिस्कस करने में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। नीयत अच्छी हो, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आपकी नीयत को अल्लाह जानता है, कोई मौलाना, कोई आलिम या कोई हाफिज या आपका भाई आपकी नीयत को नहीं जानता है। हर आदमी अच्छी नीयत से लेकर आए हैं। अब आज से कम आप लोग ये तहैया करके उठिए कि खुदा न खास्ता अगर हमारे अंदर गुनाह करने की कोई आदत थी, अल्लाह ना करे, मैं नहीं कह रहा हूँ यहाँ कोई है, खुदा ना खास्ता अगर कोई ऐसा था जो कभी कभी कोई टैबलेट खा लिया करता था या कभी कभी ऐसा कर लेता था, तो आज के बाद से पहले अपनी ज़िंदगी आप सही कर लीजिए। इसी तरह से अगर खुदा ना खास्ता हम और आप बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ते हैं तो अपनी आदत नमाज पढ़ने की डालिए। खुदा ना खास्ता अगर मस्जिद में नहीं पहुँच सके किसी वक्त, घर में पढ़ लीजिए। अगर किसी वजह से छूट गई नमाज, कज़ा हो गई, बाद में पढ़ लीजिए, लेकिन नमाज की पाबंदी कीजिए और डेली जितना हो सके अल्लाह का नाम लीजिए, 10 मरतबा ही क्यों ना हो, चलते फिरते उठते बैठते। मैं नहीं कह रहा हूँ कि एकदम वक्त निकाल कर एक घंटा के लिए मस्जिद में बैठ गए और 12 तस्बीह करने लगे, अल्लाह तौफीक दे कीजिए, लेकिन अगर नहीं है टाइम आपके पास, मैं आपको 4 बड़े बड़े सहाबा का 4 छोटा छोटा जिक्र बतला दूँ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हाल ये था कि वो चलते फिरते अचानक ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई काम कर रहे थे, काम से फारिग हुए, ला इलाहा इल्लल्लाह, अफ़ज़लु ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे बेहतरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, कितना सवाब मिल गया। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, 2 नंबर सहाबा में, 2 नंबर तो उन्हीं का है ना, उनका हाल ये था कि वो बीच बीच में वो कहा करते थे अल्लाहु अकबर, कभी अल्लाहु अकबर कबीरा, काम कर रहे हैं, काम से फारिग हुए, याद आया अल्लाहु अकबर कबीरा, ये भी एक जिक्र है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का हाल ये था कि वो अचानक, कोई आगे पीछे कुछ नहीं, सुबहानअल्लाह, काम में लग गए, सुबहानअल्लाह, कोई आया बातचीत किया फारिग हो गए, सुबहानअल्लाह, ये भी अल्लाह का जिक्र है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हाल ये था कि वो बात बात में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, कोई मुश्किल काम है, कोई मुश्किल काम नहीं है, आप अपना जो भी काम कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं करते रहिए, बीच बीच में अल्लाह का नाम लेते रहेंगे, अल्लाह का इस्तेहजार होगा, अल्लाह की याद दिल में रहेगी, इंशाअल्लाह आपका मुश्किल भी आसान हो जाएगा। ये चंद बातें थी आप हजरात के सामने मैंने रखी, मेरी दुआएं साथ रहेगी और अल्लाह ताला आप लोगों को हिम्मत